الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما آمين تمام قسم کی تعریفات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہے جو مالک ارض و سما ہے خالق انس و جن ہے مربی پالنہار ہے روزی رسا ہے اور ہر مخلوق کی حاجت کو رفع دفع کرنے والا ہے ہر شخص کی خواہشات کو تکمیل کرنے والا ہے اور اللہ رب العالمین کی جتنی تعریفات کی جائیں وہ کم ہیں اس کے نبیوں پر بھی لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہوں جنہوں نے ہمیں تعلیمات اسلامیہ سے آگاہ فرمایا اور اپنے اپنے باری پر اپنے اپنے طریق پر وہ پورے پورے فریضے کو انجام دیتے رہے خصوصاً اس کے آخری پیغمبر تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے ہمیں اسلام کی تعلیمات سے آگاہ فرمایا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی لوگوں کی اصلاح کے لیے گزری ہے اور ساری زندگی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری کوشش کری ہے کہ میری امت کے اندر جو خرافات زمانہ جہلیت سے اور اس سے پہلے جو حضرت عیسیٰ ابن مریم کے دور سے چلی آ رہی ہے ان سب کو ختم کیا جائے اور وہ شریعت اور وہ قوانین لوگوں کے سامنے متعارف کیے جائیں جو اللہ رب العالمین نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے منتخب فرمائے ہیں
तो मेरे भाइयों, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका हमारे लिए आइडियल नमूना है, तो हमें ये देखना चाहिए नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस्लाम की तालीमात के तहत, महीनों के तहत, और फिर उन महीने जो हुआ मुहर्रमात में से हैं उनकी फ़जीलत नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़बान मुबारका से किस तरीके से बयान फरमाई है। देखिए, मुहर्रमुल हराम का महीना जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक बहुत बेहतर महीना है। इस महीने के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत सी नेमतें मुसलमानों को अता फरमाई हैं। बहुत सी नेमतों से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस महीने के अंदर मुसलमानों को बुलंदी अता फरमाई है, और बहुत सी नेमतों की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसी महीने के अंदर बहुत सी कौमों को बहुत बुलंदियों पर पहुंचाया, और बहुत सी कौमों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़िल्लत और रुसवाई की के मनाज़िर अता फरमाए। तो इतना मुबारक महीना, जिस महीने की नस्बत अल्लाह रब्बुल आलमीन ख़ुद अपनी तरफ मंसूब करके कहे कि ये मुहर्रम का महीना अल्लाह रब्बुल आलमीन का महीना है, तो इससे भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के महीने के अंदर नेकियों वाले काम करने चाहिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन को राज़ी करने के वाले काम करने चाहिए। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कवानीन हमारे सामने मुतारफ़ करवाए हैं उन पर अमल करना चाहिए, ना कि इसके बरक्स। मुहर्रमुल महराम का महीना जब हमारे दरमियान आता है तो हमें और आप सब इस बात से वाकिफ़ हैं कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की किस तरीके से धज्जियाँ उड़ाई जाती हैं, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के अहले बैत का नाम लेकर किस तरीके से सहाबा इकराम पर तबर्रात किए जाते हैं, इसी महीने के नाम को लेकर हुसैन के गम के अंदर पड़ने वाले लोग किस तरीके से नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्हाब को बुरा भला कहते हैं, तो मेरे भाइयों हमें देखना चाहिए। पहली चीज़ यह है कि हम जो हमारे ऊपर जो इल्ज़ामात रखते हैं कि हम मुहर्रमुल हराम की तज़ीम नहीं करते हैं, मुहर्रमुल हराम की तज़ीम नहीं करते हैं, और मुहर्रमुल हराम के मुतालिक हम जो हैं जो अहले बैत से मोहब्बत नहीं करते हैं, तो मेरे भाइयों अहले बैत का टॉपिक इंशाल्लाह जब ये मुहर्रमुल हराम का टॉपिक ख़त्म होगा तब इंशाल्लाह तफसील बयान करेंगे कि हमसे बड़ा मुहब्बे अहले बैत कौन है, ये मैं साबित करूँगा इंशाल्लाह। लेकिन अभी जो है मुहर्रमुल हराम, इसके तहत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर क्या फरमाया है, पहले ये देख लेते हैं कि मुहर्रमुल हराम की फजीलत क्या है। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहदीस के ज़रिए अपनी ज़बान के ज़रिए मुहर्रमुल हराम की कौन कौन सी फजीलतें हमारे सामने पेश करी हैं, पहले ये देखते हैं। आइए इससे पहले कुरान मजीद की वो आयत करीमा देखते हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुहर्रमुल हराम के खुसूसन उसके मुतालिक या और महीनों के मुतालिक जिक्र फरमाया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 36 फरमाया इन इद्दतश्शुहूरि इंदल्लाहि 12 शहरा फी किताबिल्लाहि यौम खलक़स समावाति वल अर्ض मिन्हा अरबअतुन हुरम ज़ालिकद दीनुल क़य्यिम فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتل المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين। कुरान मजीद की आयत करीमा, इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लोगों के लिए जो वजाहत फरमाई है पहले ये देखते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है इन इद्दतश्शुहूर इंदल्लाहि 12 शहरा, बेशक कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक महीनों की तादाद के एतबार से 12 महीने होते हैं। दुनिया के अंदर कोई किताब ऐसी नहीं है या दुनिया का कोई मज़हब ऐसा नहीं है जिनकी धार्मिक किताब इस बात को साबित करती हो, कहती हो कि हमारे मज़हब के अंदर महीनों की तादाद 12 बयान बताई गई है, जबकि कुरान मजीद इस बात की इशारत देता है कि महीनों की तादाद 12 है। इससे पहले ज़माने जाहिलियत के अंदर भी मुशरिकीन क्या करते थे, कभी 13 महीने, कभी 14 महीने, कभी कभी कई कई महीने बढ़ा दिया करते थे, यानी कि उनके यहाँ पर 12 महीने होने के साथ साथ कई कई महीने और उसमें इजाफा कर दिया करते थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाता है इन इद्दतश्शुहूरि इंदल्लाहि 12 शहरा, लोगों सुनो अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक महीनों की तादाद 12 है। और क्यों है, यौमा खलक़स समावाति वल अर्ध,
उस दिन से है जिस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दारे फानी को, इस दुनिया को, इस ज़मीन को, इस आसमान को पैदा फरमाया है। ऐसा नहीं है कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और आपने अपनी शरीयत को शाज़ कर दिया, शरीयत को नाफिज़ कर दिया, नहीं, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब से पहले दुनिया को जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाया उसी दिन से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि ये महीनों की तादाद 12 है, और तब से है जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहली मर्तबा इस ज़मीन व आसमान को, चांद व सितारों को, सूरज को, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहाड़ों को, शजर को, दरिया को, हजर को, सब को बनाया, उसी दिन से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने महीनों की तादाद 12 कर दी थी। और मज़ीद अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हुए कहता है मिनहा अरबातुन हुरम, इन 12 महीनों के अंदर 4 महीने हुरमत वाले हैं, 4 महीने हुरमत वाले हैं, यानी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 12 महीनों के अंदर 4 महीनों को ज़्यादा फजीलत अता फरमाई है। मजीद अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है मिन्हा अरबातुन हुरम ज़ालिका दीनुल क़य्यिम, तो लोगों सुन लो, ये दीन तो बहुत पुराना है, बहुत पहले वाला दीन है, बहुत अच्छा दीन है, लिहाजा नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके सामने कुरान मजीद को पढ़ पढ़ के सुना रहे हैं। ये मत समझना ये कुरान की आयत तो अभी तो नाजिल हुई है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये शरीयत को, ये कवानीन तो पहले ही नाफिज फरमा दिए थे, इसलिए फरमाया था अलिका दीनुल क़य्यिम, ये दीन तो पुराना है। फला तज़लिमू फीहिन्ना अन्फुसकुम, तो ऐ लोगों तुम इस महीने के अंदर इसके मुतालिक अपने नफ्सों पर जुल्म ना किया करो, अपने नफ्सों पर जुल्म ना किया करो। मुशरिकीन मक्का ये करते थे कि रजब का महीना आया हुआ है तो देख रहे हैं कि जंग का मौका है, तो उन्होंने रजब का महीना बढ़ा दिया, कहने लगे इस महीने रजब का महीना नहीं होगा, इस महीने रजब का महीना नहीं होगा, बल्कि रजब का महीना और आगे बढ़ जाएगा। इसी तरीके से मुहर्रम और हराम का महीना जब उनके दरमियान आया करता था तो बढ़ा दिया करते थे कि नहीं इस बार नहीं, बल्कि एक महीने के बाद, दो महीने के बाद मुहर्रम और हराम का महीना होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है फला तज़लिमू फीहिन्ना अन्फुसकुम, तो ऐ लोगो तुम इस महीने के मुतालिक अपने नफ्सों पर जुल्म ना किया करो, जुल्म ज़्यादती ना किया करो, अपने आप को हलाकत में ना डाला करो। मेरे भाई ये तसव्वुर कीजिए, ज़माने जाहिलियत के अंदर लोग अपने नफ्सों पर जुल्म ये करते थे कि इस महीने के अंदर जुल्म ज़्यादती, जंगो जिदाल, किताल किया करने लगते थे। हाय अफसोस, और अफसोस इस बात का है कि मुसलमान जो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेने वाला, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाम लेने वाला, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा करने वाला, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करने वाला, वो इस महीने के अंदर भी अपने नफ्सों पर जुल्म करने लगता है। क्या जुल्म ये करता है कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर, मुहर्रम के नाम पर अपने नफ्सों को, अपने जिस्मों को फाड़ता है, चीरता है, मातम करता है, सीने पे कोई कोफ करता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है फला तज़लिमू फीहिन्ना अन्फुसकुम, तो ऐ लोगों इस महीने के मुतालिक तुम लोग अपने नफ्सों पर जुल्म ज़्यादती ना किया करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन तो मना फरमाए, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो तुम्हें इस नोहबाजी से मना फरमाए, लेकिन हाय अफसोस तुझ पर मुसलमान के तू नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को बाजारों के अंदर धज्जियां उड़ाता है, बाजारों के अंदर नबी मुकर्रम की सुन्नतों को रुस्वा करता है, नबी मुकर्रम के अस्हाब पर तबर्रात फरमाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है फला तज़लिमू फीहिन्ना अन्फुसकुम वक़ातिलुल मुशरिकीन काफ़ा, तो ऐ मुसलमानों तुम लोग काफिरों से पूरा पूरा किताल किया करो, कमा युकातिलूनकुम काफ़ा, जैसे कि ये लोग मुजतमे होकर इकट्ठे होकर तुम्हें मारने की धमकियां देते हैं, तुम्हें जुल्म ज़दम करने की तुम्हारे ऊपर धमकियां देते हैं और तुम्हें मिटाने की कोशिश करते हैं, लिहाजा जब इनसे मुकाबले की बात आए तो कमा युकातिलूनकुम काफ़ा, तुम लोग भी मुजतमे होकर इकट्ठे होकर इनसे मुकाबला किया करो। और जान लो वअलमू अन्नल्लाहा मअल मुत्तकीन, और इस बात को से भी आगाह हो जाओ कि जो लोग तक्वा इख्तियार करते हैं, जो लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरते हैं, जो लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन का खौफ रखते हैं, जिनके दिलों में अल्लाह रब्बुल आलमीन का खौफ होता है, तो उन्हीं लोगों के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन होता है। यानी मालूम हुआ कि जब हमारा मुकाबला इन लोगों से होगा तो अगर हमारे दिलों के अंदर तक्वा होगा और खौफ होगा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें फतह याबी अता फरमाएगा। तो मेरे भाइयों ये है कुरान मजीद की आयत करीमा जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल वाज़ह फरमा दिया और कह दिया कि देखो इस महीने के अंदर अपने नफ्सों पर जुल्म ना करो। इस महीने की के अंदर 12 महीने, साल के अंदर 12 महीने होते हैं, उनमें से 4 महीने हुरमत वाले हैं, ये भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हमें मालूम चलेगा वो महीने कौन कौन से हैं। और ये भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया कि देखो
जब तुम्हारा काफिरों से मुकाबला हो तुम तितर बितर मत हो जाया करो, बल्कि मुजतमे रहा करो। जब तुम इकट्ठे रहोगे मुजतमे रहोगे तो क्या है तुम्हारी भी हैबियत बनेगी। ये उन लोगों के लिए हो रहा है जब तुम्हें धमकी दें तुम पहले से पहल ना करना, बल्कि जब वो तुम्हें करें तब उनका तुम मुकाबला करो। यानी ऐसा नहीं कि पहले से तुम ये काम करने लगो, ये चीज़ गलत है इस्लाम के और अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये चीज़ हराम है। आइए वो हदीस ज़रा देखते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन 12 महीनों की तफसील बयान फरमाई है और 12 महीनों के अंदर 4 महीने हुरमत वाले हैं वो भी जिक्र फरमाया है। रावी ये हदीस हज़रत अबू बकरा बयान करते हैं, सही बुखारी किताब तफसीर हदीस नंबर 4662 फरमाया अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال ان الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والارض السنة 12 شهرا منها اربعة حرم ثلاث متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان وفي هذا الحديث اقراره لاشهر الحرم مع تحديديا। ये पूरी हदीस मैंने आपके सामने पेश करी, इसी तरह शरा भी मैंने आपके सामने पेश करी है। आइए इसका तर्जमा देखते हैं और शरा के अंदर क्या चीज है इसको भी जरा देखते हैं। रावी हदीस हजरत अबू बकरा इस हदीस के रावी हैं और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत करने वाले एक सहाबी हैं जिनका नाम अबू बकर है। ये सहाबी हैं अबू बकरा, रे के बाद हा लगा देंगे तो अबू बकरा हो जाएगा। तो ये रावी हदीस कहते हैं कि अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال, हदीस को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हुए कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। क्या फरमाया अल्लाह के रसूल ने, कहते हैं कि अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हुए कहते हैं और रावी ये हदीस हजरत अबू बकर कहते हैं कि अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी प्यारी सी जबान से लोगों के सामने नसीहत फरमा रहे हैं। क्या कह रहे हैं, इन الزمان قد استدار كهيئتي, बेशक ये ज़माना घूम कर उसी जगह पर आ गया है जहाँ उसे पहुँचना चाहिए था। यानी कि मुशरिकीन मक्का ने कभी रजब का महीना आगे बढ़ा दिया करते थे, कभी पीछे कर दिया करते थे, मुहर्रम के महीने को कभी आगे कर दिया करते थे कभी पीछे कर दिया करते थे, ज़िलहिज्जा के महीने को कभी आगे कर दिया करते थे कभी पीछे कर दिया करते थे, और ज़ुल्क़ादा के महीने को भी कभी आगे पीछे कर दिया करते थे। तो ऐन मौके पर अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफात के मैदान में थे तो उसी दिन अल्लाह के नबी तकरीर फरमा रहे हैं और कह रहे हैं इन ज़माना कद इस्तदारका है हदे, लोगों सुनो ज़माना अपनी गर्दिश करते हुए घूम कर उसी जगह पर आ गया है जहां पर उसको होना चाहिए था। यानी जिस दिन उसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा फरमाया है और जो तारीख अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमाने की दुनिया की मुकर्रर फरमाई थी, लिहाजा लोगों सुनो आज के दिन वो ये तारीख जो है लौट कर उसी दिन पर आ गई है। अब लिहाजा इसमें चेंजिंग नहीं होगी, ज़माना जहालत ख़त्म हो गया है, मुशरिकीन का नामो निशान ख़त्म हो गया है, लिहाजा अब सुनो अब तुम्हारी फौकियत है, अब तुम्हें ये काम करना है कि इन महीनों की हुरमात को इन महीनों की तहरीब को बाकी रखना है। रावी हदीस हज़रत अबू बकर मज़ीद कहते हैं कि इन ज़मान क़द इस्तदारका हैयति यौम खलक़स समावाति वल अर्ض, और ये महीनों की तादाद को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो हरमत वाला करार दिया था या 12 महीनों की तादाद करार दी थी, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि ये जो है यौम खलक़स समावाति वल अर्ض उस दिन से है जिस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़मीन और आसमान को पैदा फरमाया है। अस्सनतु सुना अशरा शहरा, सुनिए साल के अंदर 12 महीने होते हैं, ये नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं और वो आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन खुद फरमाता है इन इद्दतश्शुहूर इंदल्लाहि 12 शहरा, और यहाँ अल्लाह के नबी फरमाते हैं अस्सनतु सुना अशरा शहरा, लोगों साल के अंदर 12 महीने होते हैं, मिन्हा अरबातुन हुरम, और इन साल के महीने के अंदर 4 महीने हुरमत वाले होते हैं तहरीम वाले होते हैं। मजीद अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी प्यारी सी ज़बान से
सहाबा के अंदर जिक्र फरमाते हुए कहते हैं, सहाबा को नसीहत करते हुए कहते हैं, सहाबा को दर्स देते हुए कहते हैं और सहाबा को समझाते हुए कहते हैं सलासुन मुतवालियात, लोगों सुनो, तीन महीने तो लगातार आते हैं, तीन महीने लगातार आते हैं और एक महीना उस बीच में आता है। सलासुन मुतवालियात ज़ुलकाइदति व ज़ुलहिज्जति वल मुहर्रम, पहला महीना ज़ुलकाइदा का, दूसरा महीना ज़ुलहिज्जा का और तीसरा महीना मुहर्रमुल हराम का है। बाज़ मुफस्सिरीन बयान करते हैं कि मुशरिकीन मक्का ने मुहर्रमुल हराम का और ज़ुलकायदा के महीने को तहरीम वाला इसलिए करार दिया था क्योंकि वो मुहर्रमुल हराम के वो ज़िलहिज्जा के महीने के अंदर हज करने आते थे, तो उन्होंने एक काम ये करा कि हज के महीने से एक महीने पहले वाला और हज के महीने के एक महीने के बाद वाला महीना तहरीम वाला करार दे दिया, ताकि जो लोग अपने अपने घरों से निकलें, अपने अपने घरों से आएँ और हज करने के लिए आएँ तो उन्हें बीच में रहज़नों का खौफ ना हो, डर ना हो, खौफ ना हो। लिहाजा अगर वो सही सलामत एक महीने पहले मुहर्रमुल हराम के हम एक महीने पहले हज के महीने से हज के इरादे से निकलते हैं तो वो अमन के साथ मक्का पहुंच जाएं और हज करने के बाद यानी कि हज के महीने में एक महीने मक्का रहें, फिर मुहर्रमुल हराम का महीना जो ना तहरीम वाला करार दिया है तो इसी तरीके से वो तहरीम के साथ और इज्जत व अफ्फत के साथ जो है वो अपने अपने घरों में पहुँच जाएँ। तो ये मुशरिकीन मक्का ने तहरीम वाला करार दिए थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो उनकी बात अच्छी लगी उसको ले लिया और जो चीज़ ख़राब थी अल्लाह रब्बुल आलमीन के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ये चीज़ गलत है, इसको छोड़ो और जो चीज़ अच्छी है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको जिक्र फरमा दिया। रावी हदीस हज़रत अबू बकरा कहते हैं, सलासुन मुतवालियात, तीन महीने तो उसमें ऐसे हैं जो पैदर पर हैं, ज़ुलकाइदा व ज़ुलहिज्जा वल मुहर्रम व रजब मुदर लदी बैन जुमादा व शाबान, और एक महीना रजब का है जो शाबान से पहले और जुमादियुल आखिर से के बाद में आता है, लिहाजा एक महीना ही है। वफी हादल हदीस इकरारु लिअशहरिल हुरमी मा तहदीदिया, और इस हदीस के अंदर रावी हदीस बयान करते हुए कहते हैं इस हदीस के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने महीनों की तहरीम के बारे में जिक्र फरमाया है और उनकी हदें भी जिक्र फरमाई हैं कि देखो ये महीने तहरीम वाले हैं, इज्जत वाले हैं, वक़ार वाले हैं, लिहाजा और इनकी हदें भी अल्लाह रब्बुल आलमीन के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमा दिए हैं। तो मेरे भाइयों तसव्वुर कीजिए कि अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमारे सामने जिक्र फरमा रहे हो और जो तहरीम पेश कर रहे हो, अल्लाह के नबी खुद अपनी ज़बान से कह रहे हो मुहर्रमुल हराम का महीना तहरीम वाला है, हुरमत वाला है, अल्लाह की हुरमात में से है। लिहाजा मेरे भाइयों इस महीने के अंदर अपने नफ्सों पर जुल्म ना करो, अपनी औलादों पर जुल्म ना करो, अपने अपने समाज को जलील व ख्वार ना करो, अपने दीन को बदनाम ना करो। मेरे भाइयों तसव्वुर कीजिए अल्लाह का नबी तो आपको मना फरमा रहा हो और खुद जिसको तुम खुदा मानते हो अल्लाह रब्बुल आलमीन भी तुम्हें तंबीह फरमा रहा हो, लेकिन आज हम नबी के मानने वाले, नबी से मोहब्बत के दावे करने वाले, नबी का मोहब्बत के डंके पीटने वाले, नबी के असहाब के नाम पर बाज़ सहाबा को मानना और बाज़ सहाबा का इनकार करना, मेरे भाइयों ये कहां से रविश आ गई है, ये कहां से तरीका आ गया है, ये कहां से तरीके कार आ गया है जिसके बारे में अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़बान से मना फरमाए। सहाबा इकराम अपने तरीके कार को पेश करें, सहाबा इकराम तो ये कहें कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसकी सुन्नत ये है कि वो इस महीने के अंदर तहरीम का ख्याल रखते थे, इस महीने के अंदर जो है अल्लाह के नबी बहुत ज़्यादा ख्याल रखते थे और इस महीने के अंदर अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक चीज़ को और किया करते थे। वो चीज़ कौन सी है जिसके बारे में अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे? आइए मेरे भाइयों, हम हदीस वाले हैं और हमारे पास दलील चलती है, हमारे यहाँ ये नहीं कि फुला मौलवी ने ये कहा था, फुला हजरत ने ये कहा था, फुला इमाम साहब ने ये कहा था। मेरे भाइयों हमारा सबसे बड़ा इमाम जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उससे बड़ा कोई इमाम नहीं है। जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ेकार देखते हैं। आइए मेरे भाइयों, अगर तुम भी नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा करते हो तो आओ साबित करो कि मुहर्रमुल हराम की तहरीम को कौन जो है जिल्लत और रुसवाई के अंदर डालने वाला है, कौन है जो मुहर्रमुल हराम की हुरमात को पामाल करने वाला है और कौन है जो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को इस महीने के अंदर जिंदा करने वाला है। मेरे भाइयों ज़बान से कहना काफ़ी नहीं है, तुम्हारे अमल खुद
तुम नबी के मानने वाले हो क्या नहीं मानने वाले हो। आया नबी ने जो तरीके कार इख्तियार किया है, साहबा ने जो तरीके कार इख्तियार किया है, साहबे कराम जो काम किया करते थे, आया वो काम तुम करते हो कि नहीं करते। ये हदीस मुबारक के अंदर पता लग जाएगा कि जो लोग बाजारों के अंदर रहकर, गलियों के अंदर रहकर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का जनाजा उठाते हैं, उन्हें मालूम होना चाहिए कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब और खुद नबी मुकर्रम इस महीने के अंदर किस चीज का एहतमाम किया करते थे। आइए मेरे भाइयों, मजीद अपनी जबान से कुछ भी नहीं बल्कि उस जबान से होनी चाहिए जो कायनात के इमाम जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जबान से अल्फाज निकालते हैं। मेरे भाइयों, मेरी जबान की के अल्फाज की कोई अहमियत नहीं है, सबसे अहमियत अगर किसी की जबान की है वो कायनात के इमाम जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कहते हैं वो सबसे बेहतर है। उसके अलावा किसी की जबान इतनी बेहतर नहीं है जो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक अपनी जबान को लोगों के सामने पेश कर सके। आइए मेरे भाइयों, वो हदीस जरा देख लेते हैं कि इस हदीस के अंदर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुहर्रमुल हराम के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन से अमल किया करते थे और सहाबा इकराम भी कौन से अमल किया करते थे और अल्लाह के नबी ने इस महीने की हुरमात की और तहरीम की जो जिक्र फरमाया है उसको भी जरा देख लेते हैं। रावी हदीस हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, सही मुस्लिम किताबुस्सियाम हदीस नंबर 2756 फरमाया, سئل أي الصلاة أفضل بعد المكتوبة وأي الصيام أفضل بعد شهر رمضان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل الصلاة بعد الصلاة المكتوبة الصلاة في جوف الليل وأفضل الصيام بعد شهر رمضان صيام شهر الله المحرم وفي رواية احتسب على الله ان يكفر السنه التي قبلها। मेरे भाई तो सब्र कीजिए, रावी हदीस हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, ये हदीसों से बहुत मोहब्बत करने वाले थे। मेरे भाइयों तसव्वुर कीजिए कि आप भी नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले हो कि नहीं करने वाले हो। आइए हदीस से पता लग जाएगा, जो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है, नबी की इताअत करता है, नबी की इताअत से गुरेज नहीं करता। रावी हदीस हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुइला अय्युस्सलाती, नमाज के मुतालिक सवाल किया गया कि अल्लाह के रसूल ने बताइए कि सबसे बेहतर नमाज कौन सी है। अस्सलातु बाद अल मक्तूबा, फर्ज नमाज के बाद सबसे बेहतर नमाज कौन सी है। वह अय्युस्सियाम अफजल बाद शहरी रमजान, और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया, अल्लाह के रसूल ये बताइए कि रमजान के महीने के अंदर के बाद सबसे बेहतर महीना, सबसे ज्यादा फजीलत के एतबार से रोजे कौन से महीने के होते हैं। अल्लाह के रसूल से सहाबा करम सवाल कर रहे हैं और अल्लाह के रसूल खुद जवाब दे रहे हैं। मेरे भाइयों तसव्वुर कीजिएगा, इस महीने के अंदर 9 तारीख 10 तारीख को सहाबा करम के तर्ज अमल क्या थे और सहाबा के बाद ताबईन का तर्ज अमल क्या था, तबा ताबईन का तर्ज अमल क्या था, आइमा का तर्ज अमल क्या था और आज मुसलमान का तर्ज अमल क्या है, वो 10 तारीख को 9 तारीख के दिन क्या करता है। तसव्वुर कीजिएगा मेरे भाइयों, हम किसी पे फतवे लगा नहीं सकते और ना किसी पे फतवे लगा रहे हैं, हम तो आपको दलील दे रहे हैं। मेरे भाइयों नबी से मोहब्बत का दावा है तो आओ हदीसों पर ईमान रखो, आओ हदीसों को मानने वाले हो जाओ, आओ हदीसों को लबैक कहने वाले हो जाओ, आओ जो सहाबा इकराम जिस तरीके से अमल किया करते थे उसी तरीके से तुम भी फॉलो करने वाले हो जाओ। रावी हदीस हजरत अबू हुरैरा कहते हैं, सुइला अय्युस्सलाति बादल मक्तूबा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताइए कि फर्ज नमाजों के बाद सबसे बेहतर नमाज कौन सी है। वो अय्युस्सियामी अफ़ज़लु बाद शहरी रमज़ान, और फिर अल्लाह के रसूल से सवाल किया गया, अल्लाह के रसूल ये बताइए कि फर्ज रोज रमजान के महीने के बाद सबसे ज्यादा अहमियत के हामिल कौन से रोजे हैं। फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल कहने लगे, अफ़ज़लु सलात बाद सलात मक्तूबा, लोगो सुनो, फर्ज नमाजों के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन के नजदीक सबसे बेहतर नमाज ये है, अस्सलातु फी जौफिल लैल, जो नमाज रात के आधी रात में पढ़ी जाती है, यानी कि तहज्जुद के वक्त पढ़ी जाती है, यानी कि रात के अंधेरे के अंदर पढ़ी जाती है जब कायनात तो सोती है और अल्लाह का बंदा ये अल्लाह रब्बुल आलमीन को याद करने वाला रात की तन्हाई में उठकर अल्लाह रब्बुल आलमीन को राजी करता है। अल्लाह के रसूल कहते हैं, अस्सलातु फी जौफिल लैल, जो नमाज रात के अंधेरे में, रात की आधी रात में पढ़ी जाती है, वो नमाज सबसे बेहतर नमाज है।
वह अफजल सियामी बाद शहरी रमजान। और फिर अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे, लोगों सुनो, रमजान के महीने के बाद रोजे सबसे ज्यादा फजीलत के एतबार से सियाम शहर लाइल मुहर्रम, अल्लाह के महीने मुहर्रम के हैं। यानी कि अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने को अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरह मंसूब करके फरमाया है कि देखो सुनो, सियाम शहर लाइल मुहर्रम, ओ लोगो, अल्लाह के नबी तो ये कहें कि ये महीना अल्लाह रब्बुल आलमीन का है, और इसी महीने के अंदर तुम अल्लाह के कवानीन की धज्जियां उड़ाओ, इसी महीने के अंदर अल्लाह की आयतों का इनकार करो, इसी महीने के अंदर अल्लाह के रसूल की सुन्नतों का इनकार करो। मेरे भाइयों, कैसी तेरी मोहब्बत है और मोहब्बत के अंदर कैसा दोगलापन तेरा नजर आता है। अल्लाह के नबी तो ये कहें कि ये महीना अल्लाह रब्बुल आलमीन का है और हुरमत वाला है, लेकिन तू इस महीने के अंदर अल्लाह की तहरीम की को पामाल करने वाला हो। वफी रिवायत, और दूसरी रिवायत के अंदर यह आता है, अहतसिबु अलल्लाहि अन युकफ्फिरा सनत अल्लती क़ब्ला, अल्लाह के रसूल अपनी प्यारी सी ज़बान से कहते हैं, लोगों सुनो, मुझे इस महीने के इस रोज़े के मुताल्लिक़ अल्लाह रब्बुल आलमीन से ये उम्मीद है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस रोज़ा यानी कि मुहर्रम अल हराम की 10वीं तारीख का रोज़ा रखने की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन 1 साल के गुनाह को माफ़ फरमा देगा जो गुजर चुके हैं। मेरे भाई, तसव्वुर कीजिए, अल्लाह के रसूल तो ये कहें कि मुहर्रम हराम की 10वीं तारीख का आशूरा का रोज़ा रखो, और इस रोज़ा रखने की वजह से आपके सारे गुनाह जो 1 साल गुजर चुके हैं वो सगीरा गुनाह माफ़ कर देगा। मेरे भाई, तसव्वुर कीजिए, इस दिन तुम क्या करते हो? इस दिन आया नबी की सुन्नत को फॉलो करते हो क्या? ये रोजा रखो और तुम्हारे 1 साल के गुनाह माफ कर दिए जाए, जबकि तुम इसी दिन ऐसे ऐसे गुनाहों को अंजाम देते हो, ऐसे ऐसे रविश को अंजाम देते हो, ऐसे ऐसे तरीक को अंजाम देते हो जो नबी के खिलाफ होता है, सहाबा के खिलाफ होता है, आइमा के खिलाफ होता है। और तो और यहाँ पर यह बात और मजकूर होनी चाहिए मेरे भाइयों, अल्लाह के रसूल तो ये कहें तुम्हारे गुनाह माफ हो जाए, लेकिन तुम इस महीने के अंदर इस दिन इतने गुनाह कर लेते हो, कई सालों के गुनाह तुम्हारे और बढ़ जाते हैं। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अरबी फरमाया, अहतसिबु अलल्लाही अन युकफ्फिर सनतल्लती क़ब्ला, मुझे अल्लाह से ये उम्मीद है और मैं आरजू करता हूँ, मैं तमन्ना करता हूँ और मेरा ख्वाहिश ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस दिन का रोज़ा रखने की वजह से 1 साल के गुनाहों को जो माफ़ फरमा देगा। मेरे भाइयों, तसव्वुर कीजिए कि सहाबा इकराम के मुतालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया है कि मुहर्रम अल-हराम की तहरीम ये है, हुरमात उसके ये है कि तुम इस दिन रोज़ा रखा करो, इस दिन रोजे का एहतमाम किया करो। आइए, सहाबा इकराम पर बहुत तबर्रात करते हैं, सहाबा इकराम को भी जरा देख लेते हैं कि वो इस महीने के मुतालिक इस महीने के दिन वो क्या काम किया करते थे। मेरे भाइयों, अपने पास से कुछ भी नहीं, सबसे बेहतर कौल नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रावी हदीस हजरत रुबई बिनते मुआविज बयान करती हैं, सही बुखारी किताब उस्याम हदीस नंबर 1960 फरमाया, أرسل النبي صلى الله عليه وسلم غطاء يوم عاشوراء إلى قرى الأنصار التي حول المدينة، من أصبح مفطرا فليتم بقية يومه ومن أصبح صائما فليصم، فكنا نصومه بعد ونصوم صبياننا ونجعل لهم اللعبة من الإهن فإذا بكى أحدهم على الطعام أعطيناه ذاك حتى يكون عند الإفطار. یہ صحیح بخاری کی روایت ہے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کری ہے۔ آئیے اس حدیث کا ترجمہ دیکھتے ہیں اور صحابہ اکرام کا طرز عمل دیکھتے ہیں کہ وہ کس طریقے سے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنوں میں آپ کے زمانے میں محرم الحرام کی تحریم کیا کرتے تھے، اللہ کی حرمات کو باقی رکھا کرتے تھے، اللہ کے رسول کی سنتوں پر کو فالو کیا کرتے تھے۔ میرے بھائیوں، تصور کیجئے گا، رابی حدیث حضرت رویع بنت معوض، یہ صحابیہ ہے، صحابی نہیں بلکہ صحابیہ ہیں، کہتی ہیں ارسل النبی صلی اللہ علیہ وسلم غداۃ یوم عاشورا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورا کے دن صبح صبح یہ اعلان کروایا، الى قرى الانصار، انصار کے قبیلے کے اندر، انصار کی بستیوں کے اندر، انصار کی بستیوں کے اندر یعنی کہ مدینہ کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان کروا دیا
कि लोगों जाओ ये ऐलान कर कराओ आज मुहर्रम हराम का दिन है, आज यौम आशूरा का दिन है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगाम भिजवाते हैं, राबिया हजरत रुवई बिनते मुआफिस कहती हैं कि अल्लाह के नबी ने मदीना में ये ऐलान करवाया कि लोगों सुनो, मन असबह मुफ्तिरा फलयुतिम बकियत यौम, जो आदमी ने सुबह कुछ खा पी लिया हो लिहाजा उसे चाहिए कि वो बाकी दिन को ना खाए, यानी कि सुबह उसने रोजा तो नहीं रखा था, रोजे की नियत से नहीं था, सुबह उसने नाश्ता तो कर लिया है। अब अल्लाह के रसूल कहते हैं फलयुतिम बकियत यौम, अब पूरे दिन वो खाना ना खाए, पूरे दिन पानी ना पिए, बल्कि रोजे की तहरीम को बाकी रखे और पूरे दिन रोजा रख ले, यानी कि जितना उसने खा लिया तो खा लिया है, नहीं खाना है लिहाजा उसको पूरा रोजा रखना है। फलयुतिम बकियत यौमी वमन असबह सौइमा, और जिस आदमी ने सुबह सुबह कुछ भी नहीं खाया यानी कि रोजा नहीं रखा, फलयसुम, तो उसे चाहिए कि वो पूरे दिन का रोजा रखे, यानी कि यौम आशूरा का पूरा रोजा रख ले। राबिया हजरत रुवई बिनते मुआफिस कहती हैं फकुन्ना नसूमहु, तो हम क्या है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के अंदर इस दिन का रोज़ा रखते थे, और क्या है बाद नसौवी मुसबियानना, हम अपने छोटे छोटे बच्चों को भी रोज़ा रखाया करते थे जो कि बहुत छोटे हुआ करते थे, हम उनको खाना नहीं दिया करते थे, उन्हें पीने और पीना नहीं दिया करते थे। मेरी माए बहन तसव्वुर कीजिए कि आज तुम तो अपने बेटों को अपनी औलादों को जिगर से लगा के रखती हो, नबी मुकर्रम की सहाबा इकराम की बीवियाँ वो बीबियां थी जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को खुद भी फॉलो करती थी और अपने नन्हे नन्हे बच्चों को भी फॉलो कराया करती थी। राबिया हजरत रुवई बिनते मुआफिस कहती हैं वनुसव्वी मुसबियानना, और हम अपने छोटे छोटे बच्चों को भी रोजा रखाया करती थी, रोजा रखाया करते थे। वह नजाल और हम जो है अपने बच्चों के लिए ऊन के खिलौने बना दिया करते थे, क्यों बना दिया करते थे, वो इसलिए बना दिया करते थे फ़ैदा बका अहदु हमारा तोम, जब हमारे बच्चे भूख की वजह से प्यास की वजह से भूख की वजह से रोजा रखने की वजह से रोने लगे और खाना मांगने लगे, दूध मांगने लगे, पानी मांगने लगे, तो हम क्या करते थे वो न जलोलहन, तो हम क्या है ऊन के बर्तनों को ऊन के खिलौने अपने बच्चों को बना दिया करते थे। फ़ैदा बका अहदु हमारा तोम, जब खाने की वजह से रोया करते थे, गिड़गिड़ाया करते थे, गिरिया गुजारी किया करते थे, तो हम वो खिलौने अपने बच्चों को पकड़ा दिया करते थे। आतईना हुजाक, खाने के बदले ताकि बच्चे ये खिलौने देखें, खिलौनों को पकड़ पकड़ के हंसने लगे, कूदने लगे और खाने की शिद्दत उनके जिस्म से ख़त्म हो जाए। हत्ता यकून इंदल इफ्तार, यहाँ तक कि इफ्तार का वक्त हो जाए, यानी कि वो खुद भी रोज़ा रखा करती थी और अपने बच्चों को भी रखाया करती थी, खुद भी फॉलो करती थी और अपने बच्चों को भी इस सुन्नत को कराया करती थी। मेरे भाई तो सब्र कीजिए, अल्लाह के रसूल ने तो तहरीम का जिक्र फरमाया है, अल्लाह के रसूल ने तो हुरमत का जिक्र फरमाया है, और सहाबा इकराम तो इस महीने के अंदर तहरीम किया करते थे, रोज़ा रखते थे, एहतमाम किया करते थे, बच्चों को भी रखाया करते थे और महीने की हुरमत को बाकी रखा करते थे। अब तू फैसला कर ले कि नबी की सुन्नत पर तू है कि नहीं है। मेरे भाइयों, ये है नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और यह है तहरीम। आइए अगले जुमे में इंशाल्लाह बयान करेंगे कि अल्लाह के रसूल के दौर में, सहाबा इकराम के दौर में मुशरिकीन मक्का रोज़ा क्यों रखते थे और यहूदी रोज़ा क्यों रखते थे। आइए, तफसील लंबी है, इंशाल्लाह अगले जुमे बयान करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ के परवरदिगार हम सबको मुहर्रम और हराम की तहरीम को बाकी रखने वाला बना दे। परवरदिगार जो तूने हराम चीज़ करार दी है उसको हराम समझने वाला, और जिसको तूने हराम करार दिया परवरदिगार उसको हराम समझने वाला बना दे। परवरदिगार मुहर्रम और हराम का जो दसवीं और नौवीं तारीख का रोज़ा है उसका एहतमाम करने वाला बना दे। परवरदिगार हमें अपने बच्चों को भी रोजा रखने वाला बना दे। परवरदिगार हम सबको नबी मुकर्रम सल्लम की इताअत करने वाला बना दे। आमीन। वमा अलैल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।